अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट तसव्वुर खान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाउ टू डू द बिजनेस। मज़दा 3500 पेश खिदमत है। 2005 का मॉडल गाड़ी मौजूद जी, फैसलाबाद में, लाहौर के रजिस्ट्रेशन, 16 फुट बॉडी और इंजन बिल्कुल न्यू है जी, और स्टैंडर्ड पे है, और ट्रक की कॉपी लगी हुई, ओरिजिनल फायर दस्तयाब है। गाड़ी बहुत ही ज़बरदस्त है। डिमांड के लिहाज से डिमांड बहुत कम की गई है। बाकी आप देख लीजिएगा, मैं ओनर का नंबर और गाड़ी की डिमांड वीडियो के अंदर में बता दूंगा, वहाँ से आप ले लीजिएगा। इंशाल्लाह गाड़ी बहुत खूबसूरत है जी। वही गुजारिश का हमारा मकसद सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देना होता है, बाकी आप लेन देन खुद जिम्मेदार सोच समझ के लेन देन किया करें ताकि किसी भी धोखा फ्रॉड से बच सकें। अच्छा जी, जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। बेल आइकन ज़रूर दबा दिया करें ताकि हर वक्त आपको वीडियो मिल सके। और आप वीडियोस देख लेते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया ताकि मेरी हौसला अफजाई होती रहे और मैं मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो आप भाइयों के लिए अपलोड करता रहूँ और आप इनसे फ़ायदा हासिल करते रहें। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं मुझे, और प्रमोशन वीडियो के लिए भी आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह ज़रूर आप भाइयों से ताउन करूँगा। किसी गाड़ी की इन्फॉर्मेशन चाहिए हो किसी गाड़ी के मुतल्लिक़ तो वो भी आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो ओनर की तरफ से जो गाड़ी की डिमांड की गई है वो है जी 18 लाख रुपया, और स्क्रीन पे नंबर शो हो रहा है मालिक का, आप उनसे रब्ता कर सकते हैं। तो आपके ताउन का, मोहब्बतों का, चाहतों का बहुत शुक्रिया। मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होता हूँ। तब तक की इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।